हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? स्वागत है आपका मेरे इस व्लॉग में। तो गाइस, अभी मॉर्निंग का टाइम है और आज हम जा रहे हैं लैंसडाउन। तो गाइस, लैंसडाउन पूरा आर्मी एरिया है। जो गढ़वाल राइफ़ल है, वहाँ का जो हेड ऑफिस है, जो हेड क्वार्टर है गढ़वाल राइफ़ल का, तो वो लैंसडाउन में है। तो चलते हैं दोस्तों, मैं आज आपको लैंसडाउन दिखाता हूँ कैसा है और गढ़वाल राइफ़ल। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का व्लॉग। तो दोस्तों, यहाँ से 96 किलोमीटर अभी लैंसडाउन आप देख सकते हैं, और ये बीरो खाल यहाँ से जस्ट 3 किलोमीटर है। तो यहाँ पे हमने अभी गाड़ी लगा रखी है साइड पे, और ये है अभी सभी लड़के साथ के। तो मौसम आप देख सकते हैं गाइस, अभी साफ़ हो रखा है, धूप नहीं है अभी, लेकिन बारिश भी नहीं हो रही है।
अभी हम हैं रिखणी खाल मार्केट में, आप देख सकते हैं मेरे पीछे, ये है पूरा रिखणी खाल मार्केट। तो अभी बहुत ज़्यादा भीड़ है यहाँ पे गाइस। तो अभी यहाँ पे हम खाना खाने के लिए रुके हैं, देन इसके बाद सीधे लैंसडाउन यहाँ से 45-50 किलोमीटर के समथिंग है। तो चलते हैं दोस्तों। दोस्तों अभी हम हैं रिखणी खाल में और यहाँ पे अभी हम खाना खाने के लिए रुके हैं। तो ये देख सकते हैं हम चारों के चारों यहाँ पे बैठे हुए हैं। तो काफ़ी बड़ा मार्केट है रिखणी खाल, आपने भी देखा होगा। तो अब हम यहाँ से जाएंगे सीधे लैंसडाउन। तो चलते हैं गाइस। दोस्तों यहाँ पे भी आप देख सकते हैं धुलाई चल रही है। हेलो गाइस। दोस्तों ये ताड़केश्वर है जहां हम कल जाएंगे, और 32 किलोमीटर, और लैंसडाउन यहाँ से 32 किलोमीटर है दोस्तों। तो ताड़केश्वर के मंदिर जाएंगे हम कल। तो गाइस आप देख सकते हैं बिल्कुल टॉप की जगह है ये, मतलब सबसे टॉप पे अभी हम हैं, और यहाँ से पूरी पहाड़ियाँ दिख रही है नीचे जितनी भी है। तो अभी हम यहाँ पे लुके हुए हैं। तो लोकेशन देखिए गाइस, कितनी अच्छी लोकेशन है यहाँ पे, कितना अच्छा व्यू है गाइस। आप देख सकते हैं मेरे पीछे ये पूरे पेड़ है, तो बिल्कुल टॉप की जगह पे अभी हम हैं। तो लैंसडाउन यहाँ से 30 किलोमीटर है, तो वो देख सकते हैं आप, बादल लगे हुए हैं गाइस। और ये हमने बाइक यहाँ पे लगा रखी है। हेलो गाइस। मंदिर पत्थर क्या, और पत्थर आप देख सकते हैं दोस्तों, पत्थर नीचे जा सकते हैं मंदिर ना ना, और ये पूरा पत्थर है ऊपर। के बाद अब हम जा रहे हैं लैंसडाउन की तरफ। आप देख सकते हैं गाइस, ये बादल अभी भी लगे हुए हैं, तो बहुत अच्छा ही व्यू था यहाँ से चारों तरफ के लिए। तो चलते हैं गाइस सीधे लैंसडाउन में आप। तो दोस्तों यहाँ से हमें कोहरा स्टार्ट हो गया, आप देख सकते हैं। तो इतना डिफरेंस है यहाँ में मौसम का, क्योंकि लैंसडाउन एक टाइप से ठंडा इलाका है और बिल्कुल टॉप वाली जगह है। तो जैसे जैसे लैंसडाउन नज़दीक आ रहा है, आप देख सकते हैं पूरा कोहरा लग चुका है। यहाँ से स्टार्ट हो गया हमें कोहरा लगा, और ये है सभी साथ के लड़के।
वे भीतर ना तो गाइज़ ये मेन ग्राउंड है जहाँ पे कसम परेड होती है गढ़वाल राइफल की। जब कोई भी जो बंदा रंग रूट काट के कसम परेड के लिए जाते तो वो यहीं पे होती है कसम परेड गढ़वाल राइफल की, आप देख सकते हैं पूरा। और ये छावनियाँ हैं इस तरफ। तो अभी हमें गढ़वाल राइफल के जो सेंटर है वहाँ पे हम लैंसडाउन में। तो ये देख सकते हैं मेरे पीछे, ये पूरा आर्मी एरिया है गाइस। तो दोस्तों अभी हम शाम को ऐसे घूमने आ रखे हैं यहाँ पे लैंसडाउन के सड़कों पे। तो जितनी जगह हो पा रहे मैं आपको दिखा रहा हूँ गाइस। बाकी बहुत सारी ऐसी जगह है जहाँ पे कैमरा और जाना अलाउड नहीं है, तो वो चीज़ मैं आपको नहीं दिखा पाई। जैसे जो गढ़वाल राइफल का मेन है जो गेट है वहाँ पे वीडियो फ़ोटो अलाउड नहीं है, तो इसीलिए दोस्तों। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे कोहरा लगा हुआ है यहाँ पे गाइस पूरा। चलो